ये ताज मारो ना, बैठ के मारो ना। आवाज कर देगा, गुस्से में आ गया। हाँ तो जाता आवाज कर देगा। उधर कहाँ जाएगा? उधर है जगह? नहीं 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 है, बकना जाइए। यार ये आगे बना रहा हूँ, दिख रहा है पूरा? दिख रहा है। इधर कर रहा है जी, डर लगता है मेरे को। मुझे तो बहुत डर लगता है। बना रहा हूँ वीडियो क्योंकि ऊपर आगे हाथ देख, ताकत बहुत ये आगे देख, आगे देख, अंदर ना रखे। चढ़ गया क्या पलंग में? तू देख। अच्छा जी। भारी शक्ति है, लेकिन उसमें ताकत बहुत है। आवाज देखो, आवाज। सांप कहाँ जंगल में लेके छोड़ेंगे इसको? शांत हो। हाँ, उसकी ना ऐसी आवाज आ रही थी, चू चू की। हाँ चू चू की। मैं बोलती मैं अभी गई हूँ यहाँ, कुछ नहीं। उसका हल्का सा मुंह देखिए। उसी पर जोर से मारता है वो। उसका हुक कहाँ है? इधर का हाथ इधर थे। सुबह खाया सर उसने? तो इसके ना चींच चींच की आवाज आ रही थी। मैं बछड़ा को लाई और इधर अंदर आई। मैं बोलती क्या है, फिर टार्च लगा कर मैंने देखी, इसका मुंह दिखा मेरे को। उस बार से 4 गुना था, उस बार 4 गुना था, इससे 4 गुना था। देखो वाला कितना लगा हुआ था आपको। शांत हो गया वो। समझ गया ना अभी? उसको समझ में आ गया कि मेरी जान को खतरा नहीं है। तो दोस्तों अभी आपने एक रेस्क्यू देखा, एक धामन सांप का रेस्क्यू था। और गोगाटोला आया हुआ हूँ मैं बिशन जी के यहाँ, संजय बिशन। कौन से स्कूल है आपका? सरस्वती शिशु मंदिर में पढ़ाते हैं और शिक्षण कार्य में व्यस्त रहते हैं। और यहाँ कोई रहता नहीं है, शायद भाभी रहती है, मम्मी जी रहती हैं उनकी, नहीं रहती, बस भाभी जी रहती हैं। और ये एक धामन सांप कल भी निकला था, तो कल वाले सांप को तो इन्होंने भगा दिए थे जैसे तैसे करके, और आज फिर निकल आया। तो अभी रेस्क्यू के लिए मैं आया हूँ। और कौन ने देखा था सांप? भाभी जी ने ना? आइए भाभी जी, इधर आइए ना। तो भाभी जी आपने कैसे देखे थे सांप? कहाँ दिखा आपको? मैं भैया बाहर से आई, घर के अंदर जब गई तो मेरे को हल्की आवाज आई। अच्छा। तो आवाज आई तो मैं तुरंत में फिर टॉर्च जलाई है, तो नीचे झुककर उसको देखी तो मेरे को समझ आया कि सांप है। तो उसके बाद हमारे यहाँ श्रीमान जी हैं, बैहर जाते हैं पढ़ाने के लिए। तो मैं उनको तुरंत में फोन की
उसके बाद में उनको बुलाई। तो ये जो सांप है आप वो अलमारी के नीचे ही देखे हाँ थे आपने? अलमारी के नीचे ही। अच्छा, आवाज कर रहा था इसलिए आपको समझ आया? हाँ जी आवाज हुई ना। तो देखिए दोस्तों, ये आवाज कर रहा था तो इसलिए इनको समझ में आया, तो शायद ये कोई चूहा वूहा पकड़ा होगा या पकड़ने की कोशिश किया होगा, तो इसीलिए इसने आवाज़ किया। और भाभी जी को पता चल गया और इन्होंने तुरंत फ़ोन लगाया था संजय भैया को, और संजय भैया ने तुरंत फ़ोन लगाया मुझे। बैहर में ही था मैं उस समय, तो अभी मैं बैहर से आया हूँ और 17-18 किलोमीटर लगभग पड़ता है। और ये सांप पूरी तरह बिन विषैला है, इस पर कोई जहर नहीं होता। यदि ये काट भी ले तो इंसान की मौत कभी नहीं होगी, बस होगी भी तो दहशत से होगी। और दूसरी चीज़, ये किसानों का सच्चा मित्र है, और जितने चूहे हैं सप्ताह में 4 से 5 चूहे तो एक ही सांप खा लेता है एक सप्ताह में, ये समझ लीजिए। तो सोचिए उसी हिसाब से गुणा भाग करके देखिए कि कितना अनाज बचा लेता है, क्योंकि सबसे ज़्यादा अनाज को तो चूहे बर्बाद करते हैं। और मैं तो बोलता हूँ कि सांप को बिल्कुल ना मारे, घर के आसपास रहता है तो बिल्कुल रहने दें, क्योंकि इससे कोई नुकसान नहीं है। यदि आप इसको छेड़ेंगे तभी ये काटेगा, अन्यथा नहीं काटेगा। इसका सबसे अच्छा उदाहरण हम लोग रेस्क्यू करते हैं तो आप लोग देखे होंगे। और ये इसका वैज्ञानिक नाम ट्यास म्यूकोसा है, और ये लगभग 20 से 25 अंडे, 15 से 20 अंडे इसकी जो फीमेल होती देती हैं। और ये लगभग इसकी लंबाई 12 फीट अधिकतम होती है, 12 फीट तक की अधिकतम लंबा हो सकता है, लेकिन औसत लंबाई अपने यहाँ 9-10 फीट 11 फीट ऐसी पाई जाती है। और इसके जो मुंह में 180 दांत लगभग होते हैं। तो ठीक है दोस्तों, आप सभी लोगों से आग्रह करता हूं कि सांपों को ना मारें, बचाने में हमारा सहयोग प्रदान करें। और जो हमारे स्क्रीन पे जो नंबर दिए हुए हैं, 3 लोग के नंबर दिए हुए हैं, तो आप यदि फ़ोन लगाते हैं तो सिर्फ एक ही को फ़ोन लगाइए, आप तक की सुविधा पहुंच जाएगी। क्योंकि होता यह है कि आप तीनों को फ़ोन लगा देते हैं और तीनों एक ही जगह पहुंचते हैं हम लोग, फिर बाद में दूसरी जगह निकलता है तो वहाँ या तो फिर वो सांप को मार दिया जाता है या फिर हम लोग नहीं पहुँच पाते हैं। तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कि कृपया एक ही नंबर पर फ़ोन लगाएँ। तीनों एक ही काम करते हैं हम लोग, 3 लोग जुड़े हुए हैं। तो ठीक है दोस्तों, रखते हैं, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट रेस्क्यू में। जय हिंद।